حاضرون. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آل رسول الله وعلى أزواج رسول الله وعلى أهل بيت رسول الله أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال عليه السلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه السلام رواه المشكاة المصابيح. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. عزیزان ملت اسلامیہ، بلا کسی تمثیل کے، بغیر کسی قیل و قال کے، پورا مجمع جو بچے خوشے ہیں بہت ہیں. انسان کا مجمع گرچہ کم ہو، اللہ کی رحمت کے فرشتے کا مجمع بہت ہے. میں کسی کو دیکھوں بھی نہیں، ہو سکے تو آپ لوگ دیکھیں، یہ آپ کا کرم ہوگا کہ مسلمان مسلمان کی زیارت کرے، یہ ثواب ہے فقہ کے بھی اعتبار سے. تو میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت جلسہ پورا کامیاب، 100% کامیاب ہو چکا. شعرا کی شاعری، نقیب صاحب کی نقابت بڑی لاجواب ہے، خطیب صاحب کی خطابت بڑی لاجواب ہے، اور علماء کی حاضری اس پر دو گنا ثواب برت رہی ہے. اللہ تبارک و تعالی بیان کردہ باتوں پر عمل کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، اور جو عمدن سہون قصدن غلطیاں سرزد ہوئی ہو، رب قدیر اس کو ترگزر فرمائے. یہ رب قدیر کی بارگاہ میں دعا ہے. اور پھر مرحومہ حدیثہ خاتون جو حضرت حافظ و قاری غفران احمد صاحب قبلہ، ان کے والدہ محترمہ ہیں، اور زوجہ عالی جناب عزت مآب کرمان صاحب ہیں، اللہ اس مرحومہ کو کروٹ کروٹ جنت الفردوس عطا فرمائے. جو بچے ہیں وہ بہت ہیں، ہمارے ابوالکلام بھائی ہیں، اللہ کا فضل ہے کہ عزیز بھائی نے تو کمال کر دیا ہے، آج پوری رات بیدار رہ کر کے جگے ہیں، ورنہ آدھے میں جلسے سے اٹھ کر کے جانے کی عادت جو بنی تھی اس کو چھوڑا دیا ہے. اور یہ اسلامک میڈیا بڑی لاجواب ہے، بڑے اچھے ہو یار. ہاں، تمہارے پورے دربھنگہ میں تمہارے نام کی دھوم مچی ہے، اللہ تم کو اور اقبال بخشے. ایک مرتبہ پورا مجمع پڑھیے درود پاک: اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والا علیہ بارک وسلم. صلاتم و سلام علیکہ یا رسول اللہ، صلاتم و سلام علیکہ یا حبیب اللہ، صلاتم و سلام علیکہ یا نبی اللہ. دشت بلا کو عاشقہ زینہ بنا دیا، جنگل کو مصطفیٰ کا مدینہ بنا دیا، ہر ذرے کو نجف کا نگینہ بنا دیا، تو نے حسین مرنے کو چینہ بنا دیا. آپ شام سے دیکھ رہے ہیں نا، کربلا ہی کربلا ہو رہا ہے، شام صاف سن رہے ہیں نا بات نمازی اشنا سے کہ یہاں کربلا اور امام حسین اسی کا ذکر ہو رہا ہے. ہم کہنا چاہتے ہیں میرے بھائیو، کیا مذہب اسلام نے کربلا ہی کربلا ہے؟ کیا مذہب اسلام نے حسین ہی حسین ہے؟ اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے کیا؟ ہاں ہے. کیا شہید اعظم کا ٹائٹل سب سے پہلے امام حسین کو ملا ہے؟ نہیں نہیں، یہ سراسر غلط ہے. اگر شہید اعظم کا ٹائٹل لقب سب سے پہلے کسی کو ملا ہے تو وہ سیدنا عثمان ذوالنورین کی ذات ہے. آپ جان رہے ہیں نا کیا کربلا کے میدان میں 3 دن تک پانی بند رہا ہے، مگر عثمان غنی کے اوپر 40 دن تک پانی بند رہا ہے. خود رب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات میں 80 جنگیں لڑی گئی ہیں. کتنی جنگ؟ جلدی بولو، اگر سن رہے ہیں تو سنیے، ورنہ ہم دھکا مار مار کے رہا والا کو پڑک پڑک کے کلیجے پہ چڑھ چڑھ کے آپ جوڑ جوڑ کر کے گردن کا پیٹ پیٹ کر کے آپ کو سبحان اللہ نہیں کروا سکتے ہیں. معاملہ کا ہوتا ہے ہی کچھ کیسا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں، ہم یہی کہہ رہے تھے کہ 80 جنگیں رسول پاک کی ظاہری حیات میں لڑی گئی ہیں. بھائی 80 جنگ سے مسلمان کا بچہ جو ساری رات ہوہا کرتا رہا ہے، ساری رات تینارہ تینارہ کرتا رہا ہے، ہم کہنا چاہتے ہیں 10 جنگ کا نام آپ کو سنا دے تو ہم سمجھیں گے کہ ہاں اسلام سے محبت کرنے والا ہے. حافظ رستم صاحب، 10 جنگ کا نام کسی مسلمان کے بچے کو آج یاد نہیں ہے بچے صاحب. یا جنگ خود خدا بنانے والا کہاں ہے؟ جنگ بدر کی یاد بنانے والا کہاں ہے؟ جنگ خیبر کی یاد بنانے والا کہاں ہے؟ غزوہ تبوک کی یاد بنانے والا کہاں ہے؟ جنگ ہونے کی یاد بنانے والا کہاں ہے؟ مگر کربلا کی یاد بنانے والا دنیا کے کونے کونے میں ہے، دنیا کے گوشے گوشے میں ہے،
कायनात के चलते चलते में है, करबला में आखिर है क्या? क्या आपका जवाब होगा मौलाना? आप जान रहे हो ना कि दुनिया की जल्दी जलजलरी गई है, वो सारे चंगों में किसी जन्म न दाना पंप हुआ है न पानी पंप हुआ है। करबला की लड़ाई कैसी लड़ाई है जहाँ तीर तीर का भूखा प्यासा है, अल्लाह की रजा के लिए तलवार चला रहा है, तीर तीर का प्यासा है, अजमत कुरान बचाने के लिए तलवार चला रहा है, तीन दिन का प्यासा है, अजमत काबा बचाने के लिए तलवार चला रहा है। हमने कहा करबला की जंग से ये बात को साफ समझ में आ गई ना भाई, कि काला काका के समाना लड़े, पानी पी पी के समाना लड़े, और حضرت علامہ غلام جیلانی صاحب کرملا برکہ کی فیض آلے کربو بلا سنیے سنیے تھوڑا سا کربلا کی جھلک دیکھ لیجیے میں نے آیت کریمہ پڑھا چونکہ بہت زیادہ کربلا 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 بول بول کو اچھال دیا لوگوں کو اور یاد رکھو کسی مسلمان کو مسئلہ سنیے کسی مسلمان کو کسی مسلمان کی موت کا غم تین دن سے زیادہ منانا ناجائز ہے گناہ ہے گناہ ہے چاہے باپ کی موت کا غم ہو چاہے ماں کی موت کا غم ہو چاہے چچا کی موت کا غم ہو چاہے پیر کی موت کا غم ہو چاہے فقیر کی موت کا غم ہو چاہے استاد کی موت کا غم ہو چاہے باپ کی موت کا غم ہو کسی مسلمان کو کسی مسلمان کی موت کا شوق تین دن سے زیادہ منانا ناجائز ہے اس لیے ہم کربلا کا غم نہیں منا سکتے نہ منائے ہیں نہ منائیں گے کالا کپڑا پہننا محرم میں 10 دن کے لیے ناجائز کیوں ہے بولیے ہرا والا کپڑا 11 تاریخ تک پہننا ناجائز کیوں ہے سرخ والا کپڑا 10 تاریخ تک ایک بہار شریعت میں 12 تاریخ ہے 12 تاریخ تک پہننا ناجائز کیوں ہے اس لیے کہ وہ خوف کی نشانی ہے آپ کالے کپڑے نہیں یوز کر سکتے اس کا مطلب یہ ہو رہا کہ کسی مسلمان کو کسی مسلمان کی موت کا شوق تین دن سے زیادہ منایا نہیں جا سکتا نہیں منا سکتا ہے کیول ایک عورت منا سکتی ہے جس کا شوہر ہو گیا ہو وہ 4 مہینہ 10 دن سوگ کی عدت میں بیٹھے گی سمجھ رہے ہیں اس کے لیے جائز ہے تو کربلا کا بیان ہو رہا تھا ایک جھلک ہم آپ کو بتا دینا چاہتے ہیں اور دکھانا دینا چاہتے ہیں اے میرے بھائی یہ کربلا آخر ہے کیا کربلا کو ہو کتنے دن ہو گیا ہے تو پونے لگ بھگ لگ بھگ پونے 1400 سال کربلا کو ہو گیا 61 ہجری میں کربلا قائم ہوا آج 1444 ہجری چل رہی ہے تو بتاؤ ہوا کتنا پونے 1400 سال مگر ایمانداری بولیے عزیز بھائی ابو الکلام بھائی لگتا ہے کتنی پرانی بات ہے جب نظر آ جائے محبت کا چاند جب لہر جائے ہرے کلر کا جھنڈا جب ہلے کر ہرے کلر کا جھنڈا لہرے تو معلوم پڑتا ہے یہ کل کی ہی بات ہے اچھا یہ ہرے کلر کا جھنڈا بھی عجب ہے کہ جب یہ ربیع الاول میں لہراتا ہے جس کا نام محمدی جھنڈا ہے جب یہ عام دنوں میں لہرایا جاتا ہے تو اس کا نام اسلامی جھنڈا ہے اور جب یہ محرم میں لہرایا جاتا ہے تو نام حسینی جھنڈا ہے کمال ہو گئے ارے تو جھنڈا اس کا وہاں لہرایا جاتا ہے جہاں جس کا دخل قبضہ ہوتا ہے جہاں جس کی حکومت ہوتی ہے 26 جنوری ہو تو 15 اگست ہو ترنگا پورے بھارت میں لہرایا جاتا ہے ترنگا ہماری شان ہے ہمارے دیش کی پہچان ہے ہم لہراتے ہیں لہراتے رہیں گے مگر اگر یہی ترنگا نیپال میں جا کے لہرانے جائے تو لہرا رہے ہو جائے کیا ارے بولو اگر نیپال کا کالا والا جھنڈا انڈیا میں لہرانے آوے تو لہرانے دے گا کیا نہیں دے کیوں اس لیے کہ جہاں جس کا دخل قبضہ ہوگا وہاں اس کا جھنڈا لہرایا جائے گا جہاں جس کا دخل قبضہ نہیں ہوگا وہاں اس کا جھنڈا لہرایا نہیں جائے گا مگر ظاہر میرے آقا حسین جب جب آتا ہے محرم کا مہینہ تو حسین کا حسینی جھنڈا ساری دنیا میں لہرایا جاتا ساری دنیا میں لہرایا جاتا اس لیے تو ثابت یہ ہو گیا کہ دنیا میں ملک چاہے جس کا ہو دنیا میں ملک کی چاہے جس کا ہو قبضہ میرے صفحات انبیاء میں
पढ़ने बोला है इसलिए मैं पढ़ रहा हूँ, वरना हम दूसरा मौजू बनाए। जो मौजू बनाए हैं 10 मिनट बराए क्रम, मैं आपसे बहुत अदब के साथ गुजारिश कर रहा हूँ कि आप 10 से 15 मिनट झेल लीजिए, सुनने का टाइम नहीं है, झेलने का टाइम है। क्या बाबू सफाते अंबिया में तेरा नाम आखिरी है, सफाते अंबिया में तेरा नाम आखिरी है, जो किताब लेके आए वो कलाम आखिरी है, जो किताब ले आए कलाम आखिरी है। चलो करबला के मैदान चले, जब हुसैन रन में खीमा में जाके हुसैन रन में खीमा मैं जाके बोले क्या, मेरी प्यारी बहन ज़ैनब ये सलाम आखिरी है, मेरी प्यारी बहन ज़ैनब ये सलाम आखिरी है, सफहाते अंबिया में तेरा नाम आखिरी है। सुन मेरा भाई, सनक सठी का यह मामला है, जब यजीद बना था जबरदस्ती का समर्थन लेकर के खलीफा, हजरत इमाम का फौत हो चुके हैं, इंतकाल फरमा चुके हैं, हजरत इमाम का जो रसूलुल्लाह के सहाबी है, रसूल पाक के सर बेटा है, रसूलुल्लाह के वही के काबिल है, और जो जमात की नस्ल से है उसका नाम है मुआविया, उसी का बेटा है वलीद यजीद, और जो जो तक तक बैठा थे उन्होंने लिखा मदीना, मदीना का गवर्नर था मुस्लिम बिन अकबा या वलीद बिन अकबा, इनको खल्की खा कहा कि हुसैन से बैत ले लो, अब्दुल्ला अपना जुबैर से बैत ले लो, अब्दुल्ला अपना अमर से बैत ले लो, अगर ये बैत पंजे राजी हो गए हैं तो ठीक है, वरना इनको वहीं कत्ल कर दो। जब ये खबर मिला तो वली बिन अकबा ने गवर्नर हाउस से पैगाम भेजा कि हुसैन आजम को बुला कर लाया जाए, जब इमाम हुसैन को बुलाने के लिए जाने वाला गया, इमाम हुसैन ने कहा कि वक्त बुलाने का नहीं है, जरूर मामले इंतकाल कर गए हैं और यजीद मुझको बुला रहा है, इमाम हुसैन ने 10 जवानों को बुलाया अपनी हिफाजत के लिए और 200 जवान से कह दिया मेरे यारों वफादारों जाने सारो शहजादियों मैं अंदर जा रहा हूँ, और जब तक मैं अंदर से बाहर नहीं आ जाता हूँ तुम सबसे सरसता से मस्त न होना, और अगर अंतर में चीखने की आवाज आ जाए तो तुम इंतजार न करना आ जाना। इतना कहा है और मैं अंदर अंदर जाकर के सलाम किया, अस्सलाम अलैका या अहलल वलीद ने जवाब दिया है, और हजरत इमाम हुसैन ने कहा बोलो किस लिए बुलाया गवर्नर, किस लिए बुलाया है, कहा कि आपको यजीद की बात करनी है, कहा हुसैन ने कहा गलत बोल रहे हो, मेरे जैसा आदमी घर में छुप करके बात करेगा, अगर मेरी बात चाहिए ना तो मदीना के बाजार में निकल करके बोलो, चौराहे पर निकल करके बोलो, फिर देखो मैं करता हूँ या ना करूंगा, और हाँ याद रखो जहाँ तक हो मैं कल भी इनकार कर रहा था, यजीद की बात आज भी इनकार कर रहा हूँ, और मर के तब तक इनकार करूंगा, यजीद ने क्या मांगा था, सर नहीं मांग रहा है हाथ मांग रहा है, अल्लाह अल्लाह हुसैन सर दे रहे हैं हाथ ही दे रहे हैं, अभी अभी बाइक से मैं आ रहा था अल्लामा खालिद साहब की दावत पर यहाँ यहाँ इसी जलसे में, हमारी छोटी सी बच्ची ने कहा बाबा मैं हेलमेट भूल रहे हो क्या, हेलमेट लो हेलमेट लो, हमने कहा बेटा इसका क्या होगा, अरे बाबा सर बच जाएगा, सर बच जाएगा, मैंने कहा क्यों, अगर मैं गिर गया हाथ टूट गया तो कहा पट्टी वट्टी लग करके हाथ सही हो जाएगा, मैंने कहा पेट टूट गया तो वहां पर उसका भी प्लास्टर प्लास्टर होकर के सही हो जाएगा, मैंने कहा गड्डी टूट गई तो जान बच जाएगा ना, अगर सर फट गया या सर फट गया तो जान का बचना मुश्किल है, इसलिए बाबा सर को बचाओ, हाथ जाता है जाने दो, डर जाता है जाने दो, आजा जाते हैं जाने दो, बाबा सर को बचा लो, मैंने कहा क्या था आज दुनिया वाले का मैदान कैसा है, इसका मैदान है कि सर बचाओ हाथ जाता है जाने दो, और करबला में नारे हुसैन का मैदान कैसा था, क्या मामे हुसैन कह रहे थे
अकबर मेरे बेटे हाथ बचाओ, सर जाता है जाने दो, पैर जाता है जाने दो, नारे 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 गुलाम नारे। मुझको अफसोस है कि बाबू इसकी शायरी होने सके इंशाल्लाह तुम्हारी शायरी जरूर होगी। मैंने कहा था तुझसे, हाँ तुम्हें कह रहा था कि सर बच्चा चाहता है जाने दो, हाथ बचाओ। हाथ में क्या है? इमामी हुसैन ने कहा हाथ में बहुत कुछ है। कहा वो क्या क्या है? कहा ये हाथ देख रहे हो, इस हाथ में अबू बकर की सदाकत है, इसी हाथ में फारूक की आजादी अदालत है, इसी हाथ में उस्मान गनी की सखावत है, इसी हाथ में मौला अली की शुजाअत है, इसी हाथ में तमाम अकाबरीन की अमानत है, इसमें नाना के दीन की हकानियत है। अगर ये हाथ चला गया तो अबू बकर की सदाकत चली जाएगी, अगर यह हाथ चला गया तो फारूक आजम की अदालत चली जाएगी, अगर यह हाथ चला गया उस्मान खरीद की सखावत चली जाएगी, अगर यह हाथ चला गया तो अली अली शुजाअत चली जाएगी, अगर यह हाथ चला गया तो नौला के वीर का नुकसान हो जाएगा। इसलिए हाथ बचाओ, उधर से हो रहा है सार, इधर हो रहा है इधर। कारी गुफान साहब तो इतने थके हुए हैं, अगर खड़ा कर दो तो ये खड़े खड़े सो जाएंगे, इतने थके हुए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना। हां तो बच्ची भाई ने जब कह दिया तो गर्मी हामिद बाबू, अरे माशाल्लाह आपकी तबीयत बड़ी लाजवाब तकरीर आपकी हो गई। ये देखिए आपकी मुराद साहब, मुराद साहब है, वाह मुराद, इनको कुछ ना होगा, इनको कुछ हुआ तो कभी को कुछ हो जाएगा। ये कह रहा था कि सर जाता है जाने दो, हाथ बचाओ। हुसैन ने ही नहीं कहा था, अब तो फिर इमाम हुसैन ने अपने बाल बच्चों को लिया है। भाई सुनिए ना, इमाम हुसैन ने बाल बच्चों को लिया, चल दिया। कहाँ चल दिया? करबला। ना आ जा रहे हैं, मक्का से मदीना जा रहे हैं, मदीना से मक्का जा रहे हैं, और जब सुबह का टाइम है ये मक्का जा रहे हैं। रास्ते में नहीं मिल अब्दुल्ला से मुलाकात हो जाती है। नहीं मिल अब्दुल्ला ने कहा हुसैन बाल बच्चों के साथ हरस सभा कहाँ जा रहे हैं आप, और इस तरह से जा रहे हैं बगैर किसी को कुछ कहे हुए, आप सुबह सुबह जा रहे हैं। आका हुसैन ने कहा नहीं, इस वक्त हम मदीना को छोड़ के मक्का जा रहे हैं, हमने माँ की मजार को जाके हाजिरी दी है और वहां से इजाजत लिया है, हमने नाना के मजार को जाके हाजिरी दिया है और वहां से इजाजत लिया है, अब हम मदीना से मक्का जा रहे हैं। नहीं नहीं बरतुल्ला ने कहा यह अल्लाह ये कैसा दौर आ गया है, ये कैसी खरी आ गई है, ये कैसा समय आ गया है। मक्का वाले ने रसूलुल्लाह को सताया था तो रसूल पाक ने मक्का से हिजरत किया था और मदीना तशरीफ लाए थे। आज उसी नबी का नवासा मदीना छोड़ के मक्का जा रहा है। नाना ने मक्का छोड़ा था मदीना आए थे और नवासा मक्का छोड़ के मदीना छोड़ के मक्का जा रहा है। हुसैन आसम जवाब देते हैं, नाना ने हिजरत किया था तो इस्लाम को फैलाने के लिए और नवासा हिजरत कर रहा है तो पहले इस्लाम को बचा ले। हर मक्का है, मक्का है, यहाँ रहे, यहाँ से रहने के बाद चलती है रात। मुस्लिम शहीद हो गए हैं, बच्चे उनके शहीद हो गए हैं, अब ये बाल बच्चों के साथ जा रहे हैं। एक बात बताई अबुल कलाम भाई, वो हज का महीना है, सारी दुनिया का लोग मक्का मदीना हज करने आ रहा है और हुसैन इराक जा रहे हैं। किसी ने क्या कमाल कर रहे हो, एक हुसैन हज करो ना, सारी दुनिया का लोग हज करने आ रहा है और तुम हज को छोड़ करके मक्का मदीना से इराक लड़ने जा रहे हो। अगर हज करने के लिए रुक जाते हो तुम्हारे बाल बच्चे की जान बच जाएगी। ये कहां जा रहे हो? इमाम आली मकाम का जवाब सुनो, फरमाते हैं करबला जाने से पहले हुसैन ने 17 बार हज कर लिया था। 17 बार
फर्जदा हो गया था या बाकी हो गया था। अच्छा वहां करबला के जल्दी से हादसा से हुर गिरफ्तार करके ले जाता है। और जब करबला जाते हैं मामे आली का काम जल्दी जल्दी सुन लीजिए, इसलिए के बड़ा नाजुक टाइम में हमारा वक्त मिला है। आप जान रहे हैं हम सबसे पहले आए हैं, सबके भाव फूल उठाया गया है, इसलिए के मुनासिब यही था जो वक्त हमको मिला है। हमारे साथ नाइंसाफी नहीं हुई है, बिल्कुल ठीक किया है, सही वक्त मिला है। भाई मदद करके सुनो, अगर हुसैन के घर वाले हो हमारे हुसैन घर वाला मैं दो मोहर्रम को आए हैं, तीन मोहर्रम को हमारे पास 22,000 का फौज लेके आता है, चार मोहर्रम को तो सुनो वहासा होता है, पांचवी मोहर्रम के मामी हुसैन तकरीर करते हैं, छठी मोहर्रम के मामी हुसैन तकरीर करते हैं, सातवीं मोहर्रम को पानी बंद हो जाता है, आठवीं मोहर्रम के मामी हुसैन अपने साथियों का मशवरा करते हैं, और नौवीं मोहर्रम के मामी हुसैन वसीयत और वसीयत करते हैं, और दसवीं मोहर्रम को करबला में मार पड़ जाता है। सुनना जल्दी जल्दी, अब जब मार पड़ रही है करबला में तो हो क्या रहा है? सबसे पहले हुरा रहे हैं, कहा आपका हुसैन मैं जा रहा हूँ करबला, इजाजत दे दुआ गुनहगारा का मैं हूँ, मुजरिमा का मैं हूँ, कादसिया से गिरफ्तार करके आपको लाने वाला मैं हूँ, आपका करबला में जाने दे दीजिए, चाहेंगे शायद अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ कर दे, मेरी गलती को माफ कर दे, और हम तब समझेंगे मेरा गुनाह माफ हो गया कि जब हम आपके नाम पर अपना सर करा देंगे, हम समझेंगे कि अल्लाह ने मेरा गुनाह माफ कर दिया है। आका हुसैन ने सीने से लगाया और हुर को इजाजत दिया, और जब मैदान हुर मैदान करबला में हुर आए हैं, एक नारा लगाया है अंतिम दोबारे से या अदूर हुसैन दुश्मन हुसैन आ जाओ, हुसैन का गुलाम आया है, दुश्मन हुसैन आया है, और जब ये नारा को सुना है एक ही से लड़ने के लिए 22,000 आता है, तो लोग 22,000 से एक आदमी कब तक लड़ेगा? आनंद आनंद जाली हो रहा है, एक ऐसा नेजा मारा है, हजरत हुर जमीन पर आ जाते हैं, और जब ही जमीन पर गिरते हैं एक मनहूस आवाज करबला से आती है, हुसैन मैंने नाच दिया है, लाशा उठा करके ले जाओ, अल्लाह अल्लाह हुसैन जाते हैं, हुर के लाशा को लाकर गोद में रखा है, उसकी आंखें चल रही है, जबान उसकी हिल रही है, लब उसके झुंडिश कर रहे हैं, आका हुसैन ने कहा क्या कहना चाहते हो दोस्त? तो जानते हो हुर ने कहा आका मैं मेरे बाप कौन जाने वाला है, मैदान में जो जाने वाला है उसको बुलवा दीजिए, जो कहना है उसी को कहेंगे। आका हुसैन ने कहा आप आ जाओ, उसके बाद आपका नंबर है, अब्दुल्लाह है कहा बोल मेरा दोस्त, मैं मुझको क्यों याद कर लिया है, तू तो दुनिया से जन्नत में जा रहा है, अब इस ऐसे वक्त में तुमको याद कौन चीज आ रही है, क्या तेरा घर बार याद आ रहा है, क्या तेरे बच्चे बीवी याद आ रही है, वो याद क्या शय आ रही है, तो जानते हो हुर ने क्या जवाब दिया, लायानी बात न करो, ये मैदान कारजार है, यहाँ बच्चे बीवी याद नहीं आ रही है, अगर याद आ रही है तो कसमत है हुसैन की याद आ रही है। थक गए, थक्का मार मार के इतना बोलवा के बोलते बोलते बेदम हो गए, क्या नहीं मुसलमान बेदम होता, बड़ा दमदार होता है, मोहब्बत से हाथ उठाए पीछे से हाथ उठाए, इधर ही हो जाएगा या हुसैन तो मैं कह रहा था इसी तरह से 50 साथी को की लाश इमाम हुसैन ने लाला के रखा है करबला की हड्डी पर, अपना बेटा अली अकबर जब मैदान में जाने लगा, सुनिए ना 18 साल का अली अकबर, कहा बाबा हम जाए मैदान में, कहा ना तुम ना जाओ, तुमको देख करके नाना की याद ताजा कर रहे हैं, तुम तस्वीर मुस्तफा हो, तो शब्द हो पैगंबर हो, तुम मैदान में जाने की बात बोल रहे हो, अली अकबर ने कहा बाबा हम ना जाएंगे तो कौन जाएगा, कहा मैं चला जाऊंगा, कहा बाबा आप जाइएगा, अरे आप जाइएगा तो जमाना क्या कहेगा कि जवान बेटा घर में बैठा रहा और बूढ़ा बाबा मैदान में तलवार लेकर के चला गया। हुसैन ने कहा तुम अपनी सोच रहे हो, चला मेरे नजरिए से देखो ना, दुनिया में सबसे ज्यादा गुजर किस्मत
होता है। मौलाना फुरकान साहब उनका मैं सबसे बड़ा बोझ होता है, जवान बेटे का जनाजा बूढ़े बाप के कांधे पर। बोलो कितना भारी होगा, जवान बेटे का जनाजा बूढ़े बाप के कांधे पर कितना भारी होगा। बोलो इमाम हुसैन ने कहा तुम मैदान में जाने की बात कर रहे हो, जो मैदान में जाता है जिंदा कर आता है, हम तो उसकी लाश उठा करके लाते हैं। अकबर ने कहा बाबा किलो काल का समय नहीं है, ये बहसों में बहस का वक्त नहीं है, इसलिए मैदान में जाने की इजाजत दे दो। आका हुसैन ने गले से लगाया है, हम मैदान में जाने की इजाजत दे दिया है। हम जब मैदान में आते हैं तारीख का पन्ना फंदा गया है, जैसे ही मैदान में कदम डाला का हम निम्न बारे दी क्या तुम हुसैन एक किस्मत हुसैन आ जाओ। अब कोई बाहर वाला नहीं आया है, हुसैन का बेटा आया है, अली का पोता आया है, बाबा जहरा का पूर आया है। इतना कहना था कि कर्बला की धरती हिल गई, आसमान कांप गया, कायनात के नजारे डोल गए, आवाज आने लगी कि शेर आमद है कि रन कांप रहा है, कि शेर आमद है कि रन कांप रहा है, रन तरफ चरखे अब कांप रहा है। सुभान अल्लाह। एक अली अकबर ने मैदान करबला हिला दिया और लड़े। लड़ने के बाद एक वक्त ऐसा भी आता है, एक जालिम का नेजा हजार ठीक कलेजे के साथ दिल के सामने लगा और नेजे के फल के साथ अली अकबर का दिल कलेजे दोनों बाहर आ गया। मनहूस आवाज आई, हुसैन मैंने 18 साल जवान अली अकबर को काट दिया है, लाशा उठा करके ले जाओ। आका हुसैन जाते हैं, जब अली अकबर की लाशा को हाल में देखा आंखें डबडबा गई, आंसू तैरने लगी और बहने लगी। ये मौला ये क्या हो गया, सालिम तूने ये क्या कर दिया, ये तो तस्वीर मुस्तफा था जिसको तूने मिटा दिया है, ये शरीर पैगंबर था जिसको तूने काट दिया है, ये हिदायत की जगह मिली सिला मिला, ये हिदायत की जगह मिली सिला मिला, जो चराने मेरे नबी का था उसे कर्बला का दिखा दिया। सालिम तूने अच्छा न किया है, अली अकबर की लाशा को लाए हैं और मैदान में रखा। क्या क्या सुनिए, हमने बोला था ना कि शोक इमाम हुसैन ने कहा खबरदार रसूलुल्लाह की बहु बेटियों औलाद की लाश को देख करके मत रोना, औलाद की लाश को देख करके न बालों को न रचना, सीधा खूबी न करना। तुम पैगंबर की बहु बेटी हो, तुम नबी की बहु बेटी हो, तुम्हारे घर से इस्लाम चला है और तुम्हारे घर से शरीयत का जाम चला। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सब सकते मैं आप पर रख दिया और रखने के बाद हजरत ज़ैनब अलियस्कर कोली करके आ गई। क्या भैया बच्चा है, बच्चा इसे किसी का कुछ नहीं करा, जा करके बोल दो। मामी हुसैन ने क्या कहने का चीनी कह रहा है, कह तो कह देता हूँ, कहे का ओ जालिमा जालिमा जालिमा, देख ये बच्चे है, बच्चे बच्चे ने भला किसी का क्या बिगाड़ा है, पानी का प्याला मेरे हाथ में मत दे, नहीं चाहिए पानी का मस्किया मेरे हाथ में मत दे, नहीं चाहिए अपने हाथ से दो कपड़ा पानी टपका दे, ये जी चाहेगा। अरे साले को याद रखो, अगर तूने करबला के मैदान में मेरे बच्चे को दो कपड़े पानी दिया तो मेरा वादा है सरकार जवाब दिला देगी। नारे नारे जब फुरबला नाम के आदमी ने कमान पे तीर चढ़ाया और तीर मारना चाहा, कजा रसा कजा रसा, दोनों ने ललकार के कहा, क्या कहा, दूध पीता हुआ, कौन से सुनो, दूध पीता हुआ बच्चा ये सबा दे, बेशक नाम असगर है मेरा और अली का हूँ
دنیا پہ جو خیبر کو نچا دیتا ہے اللہ ایک ایسا تیر آتا ہے جو جس کر کے حلق کو چھوٹا ہوا مانا ہی مقام کے بازو میں پروت کر گیا اور جب جس کر کے حلق سے خون کو پر بارا جاری ہوا امام حسین نے چلی مسعود کو پیا آسمان کی طرف پھینکنا چاہا آسمان سے آواز آتی ہے حسین کسی مظلوم کا خون ہے حسین کسی کے وطن کا خون ہے حسین کسی پردیسی کا خون ہے ہمارے اوپر نہ پھینکو کہیں ایسا نہ ہو کہ قیامت تک کے لیے ایک قطرہ پانی نہ برسے ان کا حسین نے زمین پہ گرانا چاہا تو زمین سے آواز آتی ہے اے حسین یہ کسی پردیسی کا خون ہے یہ کسی بے قصور خون ہے ہمارے سینے پہ نہ گراؤ کہیں ایسا نہ ہو کہ قیامت تک کے لیے ہریالی نہ ہو ان کا حسین نے اپنے بچے کے لہو کو لیا اور چہرے پہ مر کے کہا اے رب کعبہ ہم تیری ہزار ہزار دونوں پہ راضی ہے مولا یہ تو میرا ایک بیٹا ہے اگر ایسا ایسا ہزار ہو ہم ایک چکر کے سب کو دیتے چلے جائیں سبحان اللہ سبحان اللہ ہے نا تو اللہ کی راہ میں امام حسین نے اپنے بیٹے کو دے دیا بولو دیا کی نہیں دیا دین بچانے کے لیے عظمت کعبہ کو بچانے کے لیے حرمت قرآن کو بچانے کے لیے اسلام کے جھنڈے کو اونچا کرنے کے لیے اللہ کی راہ میں اگر ہم امام صاحب ادھر آ جائیے تو یہاں بیٹھے آپ کچھ کام کی بات ہم کریں گے ہے نا اس کو اٹھائیے ہمارا ایمانداری سے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک کہاں جا رہے ہیں یار کام کی بات کر رہے ہیں کچھ کام کر رہے ہیں ہم تقریر کرنے نہیں بیٹھے تھے ہاں ہاں بولیے صحیح بات بولیے امام حسین نے سب خاندان کو کٹوا دیا کس کے لیے دین بچانے کے لیے لوگ کہتا ہے کہ حسین کربلا گائے کیوں ارے ہم سے سوال کرو نا ہم سے کرو نا ہم سے پوچھو نا ہم جواب دینے کے لیے تیار ہیں اگر حسین کربلا نہیں جاتے تو جو کربلا نہ ہوا وہ مکہ مدینہ میں ہو جاتا تھا سمجھ رہے ہو کیوں گئے جواب ملا اب بولو لوگ کے جا کر کے پھر کٹھر سے گئے سنو اگر حسین کربلا نہ شہید نہیں ہوتے تو اسلام شہید ہو جاتا تھا سمجھ میں آئی بات یہ کربلا گئے کیوں تو ساری رات حسین اعظم کا نعرہ لگانے والوں قرآن کی عظمت کو گواہی دینے والوں قرآن کے جھنڈے کو لہرانے والوں امام حسین جب بچے بچے شہید ہو گئے میں پوری بات نہیں کہہ سکتا اس لیے کہ یہ پاس جب پانی لانے گئے تھے ایک آدمی نے حیدری جذبہ کربلا میں دکھایا نا قسم خدا کی 22,000 تاشی ہٹ گیا کون آدمی ہے وہ اس آدمی کا نام ہے جب کا تلوار ہاتھ میں لیا کہ ہم جا رہے ہیں پانی لانے ہے کوئی روکنے والا تو روکے ہے کسی نہ دادا تو عباس کا راستہ روکے تاریخ کا پنہ پنہ گوا علی عباس دریا فرات نہ پہنچ گئے اور پانی بھر لیا پانی لانے میں کامیاب ہو گئے ایک عباس کا راستہ یہ دیکھو جذبہ ہے کیوں روکتا اس لیے شیر یاد آ رہا ہے غفران باؤ یہ کیسا اور سسنو بڑا دردناک ہے اب آواز جیسی بھی ہو بھیا اسلامک میڈیا غور سسنو یہ کیسا معاملہ آپ سے چلے آؤ
ये सब क्या था इमाम हुसैन ने किस लिए इस्लाम की अज़मत को बचाने के लिए। इतना बड़ा मजमा है, हम कहते हैं कि पहले तकरीर करने का शौक नहीं, तकरीर इसी गरज से हम करने आए थे कि आपके सामने में ये मस्जिद जो बन रही है, तामीर हो रही नौ तामीर शुदा मस्जिद, अगर इस जलसे के जरिए जहां इमाम हुसैन का पैगाम, करबला का पैगाम, अज़मत कुरान आप किया गया, वहीं मस्जिद का कुछ काम किया जाए। क्या किया जाए? बोलो भाई किया जाए। आप में से कोई है तो इस मस्जिद तामीरशुदा तामीरशुदा मस्जिद के लिए दे दे सुभान अल्लाह। देखिए एक सौ रुपया कहा था, एक सौ वापस आ गया। आका करीम ने फरमाया मन बनाने लाए मस्जिदन बन अल्लाह लहू बैतन फिल जन्नत, अल्लाह के घर के लिए जो देगा अल्लाह पाक इसके लिए जन्नत में घर बना देगा। कौन है? पांच सौ रुपया दिया। अल्लाह पंद्रह तेरे पाक का सुखा दे, अल्लाह आपको भी पंद्रह तेरे पाक का सुखा दे, अल्लाह आपको भी चारों यार का सुखा दे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, अल्लाह पंद्रह तेरे पाक का सुखा दे पांच सौ रुपया। सुभान अल्लाह ये देखिए पांच सौ रुपया, पांच सौ रुपया पर यार यह चल कर कर। हाँ सुभान अल्लाह दो सौ रुपया एक सौ रुपया ये सब लोगों के अल्लाह मकान में दुकान में खेत में खलिहान में रोटी में रोटी में आग में औलाद में ढेर सारी बरकत हमारी जवानी को अल्लाह सलामत रखे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, तेरा संचो के प्रेम के मांगते हैं तो भी इसे तुम्हारे लिए मांगते हैं, वल्लाह का है जो कुछ भी हो रहा है। ये भाई ये जो पैसा दे रहे हैं अल्लाह कसम, जो पैसा पैसा दो किस्म का होता है, एक पैसा होता है रहमत वाला, एक पैसा होता है लानत वाला। क्या आप मानना चाहेंगे रहमत वाला पैसा कौन है, लानत वाला पैसा कौन है? तो जलसा आने वाले भाई जो पैसा आपका मस्जिद के नाम पर जा रहा है अल्लाह की कसम तो ये रहमत वाला है। जो पैसा आपका मदरसे के नाम पर चला जाए वो पैसा रहमत वाला है। जो पैसा आपका बच्ची की शादी में लग जाए वो पैसा रहमत वाला है। जो पैसा पीर के काम में लग जाए वो पैसा रहमत वाला है। और जो रहमत वाला है वो जन्नत में ले जाने वाला है। एक एक सौ रुपया हमारे स्ट्रीट पर से आया है। अल्लाह आपको के इकबाल को बोलो करे सुभान अल्लाह। अल्लाह तआला का मकान दिखा रहे हैं, बरकत अता फरमाए। आप बढ़ते जाइए देते जाइए ईमानदारी के साथ। अगर दो रुपया आपके जेब में है तो भी दे दीजिए, अगर नहीं है बस मुट्ठी ही बंद करके आइए, हम मेरे दामन में झाड़ दीजिए इंशाल्लाह। कल कयामत के मैदान में देने वालों की लाइन में आप भी खड़े होंगे। तो मैंने ये कहा था कि पैसा आप अल्लाह के नाम पर दे रहे हो वो पैसा रहमत वाला है, और जो पैसा रहमत वाला है वही पैसा कहां ले जाने वाला है? हाँ जन्नत में ले जाने वाला है। और जो पैसा दारू की धमकी में जा रहा है वो लानत वाला है। जो पैसा जुए कैके में जा रहा है वो लानत वाला है। अच्छी साहब माँ बहन है कहाँ? हम देखिए पर मैं सुन रही हूँ, जरूर हमारी तकलीफ तो बड़े गौर से सुनती हैं। हाँ अगर माँ बहन सुन रही है, मेरी बहू बेटियां माँ बहन है, वो लोगों से गुजारिश है कि अल्लाह के नाम पर बच्ची भाई आप बैठे में जाइए ना, लाइए ना। हम ऐलान कर रहे हैं माँ बहनों के यहाँ जाइए गमछा लेकर, गमछा भी बड़ा ला जवाब बड़ा चमचम। हाँ ऐलान कर रहे हैं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह ऐसे ही आपका दिल भी चमका दे जैसा गमछा चमक रहा है। अल्लाह ताला सबको दे कबूल। कलाम भाई जाइए माँ बहनों से लाइए, अल्लाह के नाम पर मांग रहे हैं। सामने में आपकी मस्जिद बन रही है, ये जेरे तामीर है, इस मस्जिद में जुमा मैंने कायम किया है, मुझको एक आवाज दी है अल्लाह गवाह है, एक आवाज के कारी साहब के मांग गए हैं। और जब जब बुलाया आए हैं, जब जब यहाँ मैंने तकरीर किया है मस्जिद के लिए मैंने चंदा किया है, जुमारा भी चंदा किया है, और आज भी कर रहे हैं, यही तमन्ना है। तो जल मरे ना मरे ना अल्लाह ना जल्द ही कबूल फरमा देना, कसम खुदा की ही जरिए नजात बन जाएगा। तो मेरे भाई सुनो हदीस पाक, तिर्मिजी शरीफ की हदीस पाक, قال النبي صلى الله عليه وسلم من مات على حب محمد وعلى محمد يجزء الى جنت كما تجزء الروس ما شاء الله سبحان الله جل جلاله نعره تكبير لا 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 نعره تكبير الله
50 बोरी सीमेंट जनाब सुलेमान साहब ने 50 बोरी सीमेंट दिया। और कोई अल्लाह का बंदा है जो खड़ा है जो जीत में दे दिया अभी नहीं करते देगा सुभान अल्लाह सुभान सब दिख रहा है इन अल्लाह समीउन बसीर अभी नहीं कर दे देना परसों नहीं नरसों दे देना सुभान अल्लाह अल्लाह के घर को आबाद करोगे अल्लाह तुम्हारी नस्ल को आबाद कर देगा अल्लाह के घर को सजाओगे अल्लाह तुम्हारी तीन दुनिया दोनों को सजा देगा अल्लाह मेरे भाई अल्लाह पाक है बेअब है वो बेअब को पसंद भी करता है इसलिए मेरे भाई अल्लाह की रहमत जो दे रहे होगा यही पैसा आपकी कब्र में काम आएगा यही पैसा हश्र में काम आएगा यही पैसा नश्र में काम आएगा यही पैसा मीज़ान पे काम आएगा यही पैसा फ़िरात पे काम आएगा इंशाअल्लाह यही पैसा जन्नत में लेकर के जाएगा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह देखिए अली भी लोग ले रहे हैं चले आता है बड़ बड़ कर गिर जाते हैं जल जल कर हसूल शर्मा की खातिर ये नाता इसलिए अल्लाह ताला तौफीक और रफीक अता फरमाए कि जो लोग अब तक न दिए हैं अच्छा स्टेज पर जितने मौलाना लोग हैं आप भी दीजिए हाँ हैरत बाबू छूटे वाला मैं सदाई ना जो ही देना दे दिए हाँ सुभान अल्लाह जो लोग दिया हैरत साहब लाइए संदीप साहब आप भी करें कारी मुरा साहब आप भी लाइए इमाम साहब आप भी दीजिए जो बल पड़े दीजिए हाँ दीजिए बचने की बात भी है इंशाअल्लाह ये खुदा खाना है हम मौलवी नहीं देंगे तो और कौन देगा ये हमारे तरफ से लीजिए ये हमारा पैसा लीजिए उधर ये देखिए इमाम साहब ने दिया 100 रुपए सुभान अल्लाह अल्लाह आपके मामत को बचा अल्लाह अल्लाह आपके मामत को पूरी नजर से बचा अल्लाह आपके मामत को बरकरार रखे जितने मुक्तदी हैं अरे इमाम साहब की इक्तदा खाली मस्जिद में करते हैं मस्जिद के बाहर मुराद अब वहां है इमाम इसलिए इमाम साहब ने दिया है सब लोगों ने दे दिया मेरे वो हमारा यार बार बार नजर उसी पे सबकी जा रही है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माँ बहनों की तरफ से आया ये देखिए सुभान अल्लाह अल्लाह तआला हमारी माँ बहनों की सुभान अल्लाह बहुत सुभान अल्लाह ये उम्मीद और एक जरूरी भाभी एक दो मिनट की बात और कहती आप लोगों से इंशाअल्लाह बड़ा कामयाब जलसा किया है बड़ा कामयाब जलसा हुआ है इसमें कोई शक नहीं है हर आग हर बात हर शराब के साथ हर एंकर से जलसा लाजवाब है इसाले सवाब का जलसा है अजमत वाले तहीन का जलसा है माँ बाप की अजमत को सोचो अगर मेरा बाप राजी तो अल्लाह पाक राजी قال النبي صلى الله عليه وسلم ما من ولد بار ينظر الى ولده نظره رحمه ان كتب له بكل نظر حجه مبروره قالوا يا رسول الله ان نظر كل يوم 100 مره قال نعم الله اكبر واقرب كما قال النبي الكريم سبحان الله सुभान अल्लाह ये जो दीवाने आए हैं उन्होंने दिया है अल्लाह तबारक व तआला सब को तेरी को उम्र उठाए और मस्जिद अपने घर को पाए तकमील तक पहुंचा दे आमीन जब तक मस्जिद में अजान होती रहेगी नमाज होती रहेगी देने वाले को उसके खानदान को इसका सवाब होता रहेगा राजू बाप ने भी
दिया है राजू बाबू, अल्लाह तुम्हारी रोजी रोटी में खैर बरकत अता फरमाए, तुम्हारे बाल बच्चों की सेहत को दुरुस्त कर दे। सुभान अल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक है अपने घर के लिए वही पैसा मस्जिद में लगता है जो पैसा अल्लाह कबूल फरमाता है। सुभान अल्लाह। और वही आदमी मस्जिद में देता है जिस पर अल्लाह अपना करम फरमाता है। सलाम अला इबादिहि अल्लज़ीन इस्तफा। कोने में क्यों चले गए? सलाम अला इबादिहि अल्लज़ीन इस्तफा। अल्लाह का सलाम हो उस नेक बंदे पर जिसको अल्लाह ने चुन लिया। तो जिसको अल्लाह ने चुन लिया, जिसको अल्लाह ने जिस पर अल्लाह ने रहम किया, वो जरूर अल्लाह के घर में देगा। जो अल्लाह के घर में देगा अल्लाह के लिए देगा। अल्लाह पाक उसकी कैद से मदद फरमाएगा। कामयाब है, कामरान है, इंशाल्लाह। अल्लाह तआला सबको देने लेने को कुल फरमाए। और एक बात सुन लीजिए, मरहुमा हदीसा खातून, अल्लाह तआला ने क्या मुकद्दर बनाया, ऐसी किस्मत हर माँ हर मुसलमान की हर माँ बहन को अल्लाह ताला फरमाए। उनके अहबाब ने उनकी इसाले सवाब के लिए 35 कुरान पढ़े हैं। एक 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 हर्फ की दसने की, एक हर्फ पढ़ने की दसने की। अब आप बोलो 35 कुरान में कितने हुरूफ होंगे? बतरी ने किया अल्लाह पर बड़ा ज्यादा फरमाया। आमीन। अहबाब का देखो कुरान जिंदा पढ़े तो सवाब, कुरान मुर्दे के लिए पढ़े तो सवाब, कुरान घर में पढ़े तो सवाब, कुरान दुकान में पढ़े तो सवाब, कुरान को जहां पढ़ेगा सवाब। ऐसे नहीं कि कुरान आए कुरान आने के लिए है, यूं भी पढ़ा जाता है। मरहुमा खुशनसीब है। एक आदमी मरने वाला मर गया, बीबी हामला थी, कह के गया बच्चा पैदा हो इसको कुरान पढ़ाना। क्या बोला? मरने वाला मर गया, जलालैन की हाशिया पर ये बात लिखी, कब्र में अजाब हो रहा था गुनाह की वजह से, खता की वजह से। इधर चांद जैसा बेटा पैदा हुआ, जब वो बच्चा चलने फिरने लगा, उस बेवाने बच्चे की उंगली पकड़ी और ले गई कुरान पढ़ाने वाले के यहाँ। का मौलवी साहब पढ़ा दो कुरान, मिल जाए उस शराबी को खुशवाब, शराबी को शराब। बाप उसका शराबी था, बाप उसका जुवानी था, बाप उसका बेनवाजी था, मगर मरने से पहले बोल रहा था मेरे बच्चे को कुरान पढ़ाना, मैं उसकी वसीयत को पूरे के पूरी करने आई। मौलवी साहब बैठा लगा, पढ़ बेटा। औऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बच्चे ने पढ़ लिया, आगे क्या पढ़ो बेटे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चे ने पढ़ा, जब बच्चे ने रहमान और रहीम कहा, अल्लाह की रहमत को जोश आ गया। अल्लाह पाक ने फरमाया, फरिश्ते जिसका बेटा दुनिया में मुझे रहमान बोले, जिसका बेटा मुझको रहीम कहे, मेरी रहमत को गवारा नहीं रही कि मैं उसके बाप को कब्र में अजाब दूं। अब इसको जन्नत में, इसका ठिकाना जन्नत करो। बोलो बोलो सलाम वालो, बोलो नहीं बेटे ने पढ़ा तो जहन्नमी बाप जन्नती हो गया। यहाँ जिस खातून हदीसा खातून मरहुमा, जिसके बेटे पोते ने, जिसकी बेटियां पोतियों ने 35 कुरान पढ़े हो, अल्लाह उसको इसी दर्जा सवाब अता फरमाएगा। आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बेटे ने पढ़ा, औलाद ने पढ़ा तो बाप जन्नती हो गया। यहां तो औलाद ने 35 कुरान पढ़ा, क्यों नहीं अल्लाह उसको रब्बा को जन्नत देगा? जरूर। या खुदा मेरी दुआ,
सकते हैं जन्नत उनके जाने से है मगमूम हर एक का चेहरा। देखो ये अल्लामा क़ारी ग़फ़ार साहब घंटों तकरीर करने वाला आदमी, चीख चीख के तकरीर करने वाला आदमी है। अभी वो खड़ा हुआ, माँ का नाम आया, नहीं कर पाया तकरीर। माँ का नाम आया, जब उनकी याद आने लगी तो बंदा बैठ गया, कर न पाया। पोता हाफिज़े कुरान आलिम दीन मुफ्ती है और बेहतरीन आलिम है ये मौलाना फुरकान साहब। तकरीर करने की तकरीर कर सकते हैं क्या कि चार घंटा करेंगे, मगर अपने घर की बात है, दादी वाला मामला है नहीं। हिम्मत ने जवाब दे दिया, ना मैं बयान न कर सकूं। तो कहा उनके जाने से है हर सीमित उदासी छाई, उनके जाने से है हर सीमित उदासी छाई, उनकी औलाद को तू सबरी की दौलत दे दे। अपने महबूब के सदके जन्नत दे दे। इसने मेरे दिनी भाई अल्लाह तबारक व तआला 35 पुराने पाक जिसके नाम पढ़ा गया हो, अभी आपने हदीस पाक सुनाना है, एक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की वजह से शराबी जिसकी कब्र पे अजाब हो रहा था अल्लाह ने उसको जन्नती बना दिया, और मरहूमा जिसके बाल बच्चों में जिसके अहबाब 35 कुरान पढ़ा हो अल्लाह उसको जन्नत में कितना आला मकाम अता फरमाएगा। हम इसाले सवाब करते हैं गुनाह बख्शवाने के लिए, हम इसाले सवाब करते हैं दर्जात बुलंद करने के लिए। अगर वो बख्शी बख्शाई है, यकीन कहता बख्शी बख्शाई है, तो कुरान की बरकत से अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद कर दे। समझ गए? इसलिए हम बार बार इसाले सवाब करेंगे, करते रहेंगे। अल्लाह तौफीक व रफीक अता फरमाए। देख रहे हैं ना, देख रहे हैं क़रमान साहब, हमारी मौजूदगी में आज पीठे को आलिम बनाने का क्या मिला सिला। मरने के बाद तो सब मगर दुनिया में यही देख रहे हैं कि एक मरहुमा गई है तो आज उनके इसाले सवाब के मौके पर जलसा हो गया। और सबसे बड़ी बात, इन्होंने मुझसे कहा था मैं मस्जिद में ऐलान करूंगा, आज इतना बड़ा मजमा परसराम में पहली बार शख्सी जलसे में आया। 35 साल में पहली बार हम लिख करके दे रहे हैं शख्सी जलसे में इतना बड़ा मजमा परसराम बल्लीपुर पंचायत का। हम तो कहते हैं यहाँ से 35 कोस में पहली बार शख्सी जलसे में इतना बड़ा मजमा आया। इन्होंने शरीयत के हिसाब से काम किया, जुमा के दिन ऐलान किया, भाई लोग हम दावत खिलाएंगे दावत, हमारे खाने को मस्जिद का खाना ये नाम मत देना। कहते ना ऐलान किए थे ना भाई, हम सबको भोज खिलाएंगे, हम मुर्दे का भोज नहीं खिला रहे हैं, इसलिए खिला रहे हैं कि जलसा करेंगे सारी रात का, उसमें लोकल भी आएंगे, बाहर वाले भी आएंगे, यकाने आएंगे, बेगाने आएंगे, सब आएंगे, अड़ोस वाले पड़ोस वाले सब आएंगे, इसलिए मैं अपनी मर्जी से मुसलमान भाइयों को खाना खिलाना चाहता हूं। अब बोलो कि ये लिखा है कहां, खाली बात बना रहे हैं तो सुनो हदीस पाक, बोलो सुभान अल्लाह। हदीस पाक में लिखा इस तरह से बोल के खिलाना जैसा ये बोले करमान साहब, एक सहाबी आकर नबी से पूछा अजुल इस्लाम में खैर आका
बढ़िया। तो नबी ने फरमाया इस्लाम का दो तरीका बड़ा बढ़िया, नंबर एक तकरा उस सलाम, सलाम करना बड़ा प्यारा, वक्त मुताम और लोगों को खाना खिलाना बड़ा प्यारा। मिल गई हदीसे पाक, तो बोलो इन हदीसे पाक के मुताबिक किया कि नहीं किया, तो ऐसा आप भी करो ना। इफ्तिताही तकरीर में कारी मुराद साहब आज क्या तकरीर करते हैं, इन्होंने अपनी तकरीर में कहा कि ये रूह निकालना, अरे रूह क्या निकालता है, साथ साथ ना निकालता है, अब वो निकालते तो उसकी कौन निकालेगा, बदमाशी ना मत किया हो, इस सारे सवाल करते देते हो तो हमने खत मना किया कि उनको नहीं दो, जो देना है तो, मगर ये बोल करके मत दो। आज सत्ता देखो आलिम घराने में क्या हो रहा, यहाँ वो सब खत्म है, सारी रात का जलसा है, थके हुए हैं मगर बैठे हुए हैं, वो हमको टूक नहीं सकते कि खत्म कीजिए, है ना, इसलिए यहाँ वो सारा मामला खत्म जो होता है, आज से चाल लो, हम को तेरे बाद कपड़े में रूह निकालने वाला रिवाज करन सल, डिले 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 मार दो डिले, है ना, ये वाला बीमारी जड़ से दूर करो, आ जाए तो कान के जड़ में मारो, जड़ जड़ बीमारी हो जाएगी, समझ गए, आज से ये रिवाज खत्म, दसवा करो, किसमा करो, चालीसवा करो, आफा करो, बरसी करो, सेमाही करो, शशमाही करो, मगर जिक्रे खैर करके कुरान पढ़ करके कुरान पानी भी कराया, पैंतीस कुरान पाक भी पढ़ा अपनी मरहूमा वालिदा के नाम, ऐसा काम करो ना तब मन मिलेगा ये सवाब, और ये सवाब खाली मरहूमा को ही नहीं, मरहूमा की रूह को जब सवाब मिलेगा तो मरहूमा की रूह दुआ करेगी रब के अलावा, जैसे मेरे घर वाले मेरे आने के बाद ना भूले, तेरी रहमत मेरे घर वाले को ना भूले, तो हम दुआ कर रहे हैं तो आप हो गए आमीन, और जब रूह दुआ करती है तो फरिश्ते कहते हैं आमीन, तो तगड़ी दुआ मजबूत दुआ मकबूलियत के एतबार से उनकी हमसे ज्यादा उनकी, इसलिए दुआ करने से दुआ मिल जाती है, नहीं दुआ करने से दुआ देने से दुआ मिल जाती है, नहीं तुमने सलाम का उसने जवाब दिया तो समझो तुम्हें भी सलाम का, सुनो ना, अब ये बोलो कि कब्रिस्तान जाते हैं, ये बोला कीबर कब्रिस्तान जाते हैं, आप बोला कब्रिस्तान में जाने का मसला ये क्या, अगर बहुत सारी कब्र है तो ऐसा बोलो अस्सलामु अलैकुम या अहल अल कुबूर, अबुल कलाम भाई मुर्दे सुने कि नहीं सुने, अरे बोलो सुना, नहीं सुना तो सलाम किया क्या, तो बोलो कि मुर्दे ने सुना जवाब भी दिया, अच्छा मुर्दे ने सुना तो जवाब दिया, क्या बच्चे दिया, हम मुर्दे ने तो जवाब दिया, जो तू कभी आपने सुना है कहियो, कभी नहीं सुने, अल्लाह कभी नहीं सुने, जिंदा बोले तो मुर्दा सुन ले, और मुर्दा बोले तो जिंदा ना सुने, पावर किसमें ज्यादा है, उनमें ज्यादा पावर है, उनकी दुआ में भी हमसे ज्यादा पावर, हमारी दुआ से ज्यादा पावर है, अल्लाह ताला तौफीक और रफीक अता फरमाए, हारी साहब बड़े थे, सुभान अल्लाह, नारे तौहीद, नारे रिसालत, ये देखो ये तो वही कि जब सारा मजमा झड़ गया, अभी मैंने दामन फैलाया है तो 5321 सूफी आए हैं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, काश ये दामन हम शुरू में फैलाते थे, बड़ा नुकसान हो जाता ये नाथा लोगों का, चलिए जो अल्लाह करता सब ठीक करता, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद मादनिल जूद वल करम अली वल सलीम, हमारे आपके आका जब रूह जमीन पे तशरीफ लाए, आप करेंगे आप इधर, आप कभी करते ही नहीं है, हुआ शोर माँ के की गलियों में देखो हली के ताजी में को जिनकी रूह आमी भी झुकाए हुए सर चले आ रहा
شاہِ عبرار تشریف لاؤ نداؤ